मिस्टर रणवीर जी, किसी ने आपको जरूरी काम से फोन किया है, कृपया करके फोन उठाइए। मिस्टर रणवीर जी, किसी ने आपको जरूरी काम से फोन किया है, कृपया करके फोन उठाइए। मिस्टर रणवीर जी, किसी ने आपको जरूरी काम से फोन किया है, कृपया करके फोन उठाइए। मिस्टर रणवीर जी, किसी ने आपको जरूरी काम से फ़ोन किया है, कृपया करके फ़ोन उठाइए। मेरे भाई, किसी भी मोबाइल में फ़ोन आता है तो 30 सेकंड तक ही रिंगटोन बजता है, इसलिए मैं अभी 30 सेकंड के बाद से बोल रहा हूँ। तो जब आप इस रिंगटोन को सेट कीजिएगा अपने मोबाइल में तो ऑटोमेटिक मेरा आवाज़ कट जाएगा। बाकी दोस्त फिर मिलेंगे आपके नाम की एक अलग रिंगटोन के साथ, इसलिए हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद।